तो फ्रेंड्स वेलकम बैक टू माय चैनल। सो इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि TUV 300 में ये देखो यहाँ को ड्राइवर साइड में जो एक अनयूजुअल सी नॉइज़ आती है ना, देखिए आपको मैं दिखाता हूँ, सुनिए आप। ये जैसे कोई चीज़ लूज़ हो गई हो। सो इसको मैंने यहाँ डायग्नोज किया और रेक्टिफाई किया, तो मैं आपको दिखाता हूँ क्या चीज़ है ये। तो गाइस इसे सेट करने के लिए आपको चाहिए ऐसा प्लास्टिक। तो खोलते हैं अपना बॉनेट। तो गाइस ये है सारा सिस्टम। वो जो नॉइज़ है ना, वो अनयूजुअल नॉइज़, वो यहाँ से आती देखना। ये है वो अनयूजुअल साउंड। और ये यहाँ से मैंने पाइप को थोड़ा इधर खींचा नॉर्मली। तो जो ये है ये वाली पाइप, तो इसका है ये इशू, इस वाली पाइप का। तो मैं इंजन ऑफ करता हूँ, उसके बाद आपको। वैसे मैंने इंजन ऑफ कर लिया, तो जो मेन प्रॉब्लम है वो है ये वाली पाइप। तो इसको अब ये पता नहीं कहाँ इसकी तरफ टच हो रही है, तो इसको हम स्लाइडली सा इधर कर देते हैं तो आवाज़ चली जा रही है। तो अब मैं क्या करूँगा, यहाँ पे मैंने जो आपको प्लास्टिक पहले बोला था, प्लास्टिक कुछ रिक्वायर्ड होगा, तो मैं यहाँ से इसको इसकी तरफ बांध दूँगा। यहाँ पे लॉक है इसका। सो इसको इसकी तरफ थोड़ा सा इसको दूर कर दूँगा। तो गाइस ऐसे मैंने इसको थोड़ा सा बांध दिया इसकी तरफ। अब मैं इसको स्टार्ट करता हूँ और आपको दिखाता हूँ वो आवाज़ गई कि नहीं। देखो गाइस मैं आपको बाहर से भी दिखाता हूँ। देखो गाइस वो आवाज़ चली गई। मैं बॉनेट क्लोज करता हूँ और इंटीरियर से आपको दिखाता हूँ। तो गाइस अब आपको डिफरेंस फील हो ही रहा होगा। मैं आपको इंटीरियर से बताता हूँ जहाँ से पूरा पता। तो ये एक छोटी सी पाइप इंजन के जो ऊपर प्लास्टिक लगा होता है उसकी तरफ टकरा रही थी। सो उससे तो देख लो गाइस बिल्कुल साइलेंट हो गया कैबिन। देख लो मैं यहाँ से भी आपको दिखा देता हूँ। तो गाइस ये इतनी छोटी सी प्रॉब्लम थी। सो यही था मेरा आज का वीडियो। अगर आपकी टीवी में भी ये प्रॉब्लम आ सकती है तो आप इसको ऐसे सॉल्व कर सकते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग।